दोस्तों तो हम लोग अभी कंप्यूटर का नहीं, सॉरी, पीसी बिल्ड करा के आ गए हैं अभी केनापरा गए थे वहाँ पे। तो हम लोग को मतलब मैं 2 बजे गया था क्योंकि मैं जल्दी आने वाला था, लेकिन एक तो काम करने जाना था आज। तो 6 बजे गया था काम से, तो आते आते बज गया मेरे को 12 साढ़े 12। तो खाना वाना खाने के बाद 2 बजे गया था, तो अभी जस्ट आया हूँ, 4 बज गए हैं। तो कंप्यूटर मेरा असेंबल हो गया है, अब बस मॉनिटर को फिट करना है, उसके बाद उसमें विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम डालना है, उसके बाद मेरा सेटअप कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं, अब कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं और सॉफ्टवेयर डालते हैं। अच्छा, फोटो खींचेगा। अभी इसको मैं अभी सेट किया हूँ, ये हम लोग का मॉनिटर सेट हो गया है। ये हम लोग का इसका पूरा कंप्यूटर का कंपोनेंट है, सीपीयू है। अब इसको टेबल में फिट करेंगे वहाँ पर, देखिएगा। मैं अब अकेले फिट किया हूँ, अकेले नहीं किया हूँ, हम लोग भी हैं साथ में, बस 2 मिनट को कस दिया हूँ। ये देखिएगा, इसलिए मैं यहाँ पे टेबल को साफ कर रहा हूँ, नीचे भी थोड़ा सा साफ सफाई कर लेते हैं। यहाँ पे कुछ सामान अभी पेटी में है, उसको यहाँ पे आके लगाएंगे, बस ऑफ कर लेते। तो गाइस आप लोग मॉनिटर को देख सकते हैं, ये रहा हमारा मॉनिटर। अच्छा दोस्तों, मेरे को बिछाने के लिए कुछ मिला नहीं, तो लुंगी बिछा के काम चलाते हैं। लुंगी हर जगह काम आ जाता है, तो लुंगी को यहाँ पे बिछाएंगे। कंप्यूटर का है, 1 मिनट इसको चढ़ा लेते हैं और लुंगी के यहाँ पे बिछाते हैं। ये कंप्यूटर का डेस्क बन जाएगा, डेस्क नहीं, डेस्क का बोले तो कपड़ा बन जाएगा। ये देखिए, हम लोग का डेस्क का कपड़ा हो गया। अब इसको हम लगाएंगे कंप्यूटर को, देखिएगा, ये सब देखते रहिए एक साइड। दोस्तों अभी थोड़ा सा वायरिंग का काम बचा है। ये देखिए, हम लोग का पॉलीथीन है, इसमें पावर केबल और वीजीए केबल सब है। तो इसको ओपन करते हैं। ओपन कैसे होता है मेरे को नहीं पता है, कैसे होता है इसको अभी ओपन करने का थोड़ा सा जुगाड़ देखते हैं। कहाँ पे फाड़े हैं इसको, बीच से 2 टुकड़ा करना, यहीं से फाड़ देते हैं। ये दोस्तों, ये देखिए पॉलिथीन आपका फाड़िए, इसमें हम लोग का यूज़र मैनुअल है, कैसे कैसे सेट करना है उसको दिया गया है। मॉनिटर को तो हम लोग इसको बिना देखे सेट किए, तो इसका कोई काम नहीं है, हम लोग का मेन काम इसका है। ये देखिए, ये साले का है। दोस्तों ये देखिए, ये मेरे को केबल कुछ नया नया लगा, पता नहीं क्या। हाँ, ये वीजीए केबल है शायद, इसमें ये कैप लगा हुआ है, इसीलिए मैं पहली बार देख रहा हूँ, न्यू ब्रांड है। इसको साइड में रखते हैं और ये देखिए, ये हम लोग का अब ये कहाँ है, चालू करेगा। पता नहीं दोस्तों ये क्या है, मेरे को नहीं पता, शायद ये अडेप्टर है इसका। हम लोग का मेन बेसिकली इसका काम है ये। अच्छा हाँ हाँ हाँ, ये और ये शायद जॉइंट होता है पावर के लिए, पावर सप्लाई है इसका। अच्छा, यूपीएस का ना, ये मॉनिटर का। तो अभी देखते हाँ, हैं, तो कनेक्ट कर भी तो यूपीएस में। सैमसंग का ब्रांड न्यू है, आप देख सकते हैं। अब इसको करते हैं हम लोग ओपन। 25 वाट, ठीक है, अभी मेरा फर्स्ट है ये। तो थोड़ा सा 1600 के करना पड़ता है, 1600 करना पड़ता है। नया चीज़ का थोड़ा सा ओपनिंग करने का मज़ा ही कुछ और होता है। ठीक, अभी कितना बज रहा है, शाम को 6 बज रहा है। शाम को 6 बजे मैं इसको असेंबल कर रहा हूँ ये सबको। तो शायद ये हम लोग का ये इसमें लगेगा, सीपीयू लड्डू के लेजर है उसमें। हाँ दोस्तों, ये देखिए, ये शायद इसमें लगेगा, मेरे को कंफर्म पता नहीं है, लेकिन अगर लगेगा तो पिन दिया है शायद, यहाँ तो नहीं लगा। 1 मिनट, यहीं में लगेगी ना, पिन तो दी तो। अरे हाँ, कर हुई तो पहले पावर सप्लाई है ना, वह वीजीए केबल है। नहीं, इतना ही खाकर मुके लगे। हाँ, खब गई दोस्तों, कैमरा चालू है, बड़ा मुश्किल से लगा है, ठीक ना। अब इसको कनेक्ट करते हैं इसके अंदर। ये हम लोग का मॉनिटर है, और नहीं सबसे पहले वायर को चीज़ दिखा, वायर
दोस्तों ये हम लोग का विजय केबल है, ये देखिए कितना ब्रांडेड है, सैमसंग को इसमें ब्रांडिंग दिया गया है। मेरा कहाँ नहीं दिखी इस ब्रांडिंग में? वे है ना, सॉरी दे ये है ना। अरे रुक रुक रुक, कैमरा का कहाँ है? हाँ, हाँ हाँ हाँ, इसका जो केबल है बहुत ही रफ एंड टफ एंड बहुत ही मजबूत लग रहा है। देखने से मतलब एकदम मतलब सॉलिड लग रहा है, छूने से भी बहुत सॉलिड लग रहा है। ये मॉनिटर मेरे को 8,000 रुपये में पड़ा, मतलब 8,000 रुपये में एकदम पैसा वसूल है। इसका बिल्ड क्वालिटी भी एकदम धांसू है, आप देख सकते हैं। इसमें ख़राब ना हो करके इसमें मतलब अलग से सैमसंग की तरफ से विकास सिद्धार्थ कैप भी दिया गया है, ताकि हमारे जो वीजे केबल का जो कनेक्टर है एकदम सेफ एंड सिक्योर। चलो अबे लाइट कैसे जली? बढ़िया तो है, बढ़िया तो बना थी। अबे तो बाकी में लाइट गोल है ना, रुक जा। चलो ठीक है चलो। तो ये देखिए दोस्तों, ये हम लोग का कैप है जो इसमें लगा था, जो वीजे केबल का कनेक्टर है। ये इसलिए दिया गया है ताकि हमारा वीजे केबल ख़राब मत हो। दोनों साइड दिया गया है, तो हम लोग दोनों साइड का कैप निकाल सकते हैं। देखिए इसका कैप का भी क्वालिटी बहुत अच्छा है, पर इसका कोई यूज़ नहीं, इसीलिए भाड़ में जाए। ठीक, अब इसको पारी है कनेक्ट करने की, तो अब हम इसको कनेक्ट करते हैं अपना जो है मॉनिटर के पीछे। आप देख सकते हैं अभी थोड़ा सा हम लोग के घर में लाइट नहीं था, अभी जस्ट आया है। इधर देख सकते हैं देवी और सजनों। अब इसको हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। अभी लाइट है, इसलिए अभी लाइट वाला वीडियो में शायद दिख रहा है लाइटिंग। तो इसमें हम इसमें खोजते हैं कि ये लगेगा कहाँ पिन, तो शायद हाँ ये यहाँ पे लगेगा डीसी। यहाँ पे आप देख सकते हैं डीसी 14 वाट, मतलब 14 वाट का दिया गया है। तो ये हम लोग का जो अडेप्टर बोलो, चाहे पावर सप्लाई बोले, चाहे जो बोले ये यहाँ पे लगेगा। इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, ये हम लोग का कनेक्टर इसमें लगेगा। ये हो गया तो हम लोग का फिट, ये हो गया कंप्लीट। अब पारी है वीजे केबल की। अब लगाते हैं हम लोग वीजे केबल, जिसमें हम लोग इसको किसी भी साइड से लगा सकते हैं। देख सकते हैं जो वीजे केबल का क्वालिटी बहुत ही सॉलिड है और बहुत ही मोटा है, देखिए बहुत ज़्यादा मोटा है। तो ये हम लोग का पिन है। अब इसको वीजे ये HDMI केबल है, सॉरी पीसी वाला है, HDMI केबल है। मेरे को लगा वीजे केबल है, क्योंकि मैं ओल्ड कंप्यूटर चलाता था, तो मेरे को लगा सॉरी गलती हो गया, आई एम रियली सॉरी। ये वीजे केबल है ठीक। तो अब इसमें जो HDMI इन दिया गया है, इसको हम लोग इसमें डाल दें। पीसी हैं पीसी का पीसी देख ले। अरे HDMI है, अरे ये HDMI है, ये है वीजे केबल दोस्तों, ये वीजे केबल है। अब इसको हम लोग यहाँ लगाते हैं, पिन देख सकते हैं। अब इसको हम लोग इसमें लगा देते हैं, ये देखिए ये इजीली लग गया। अब हम लोग का मॉनिटर हो गया पूरी तरीक़ा से तैयार। तो अब इसको हम लोग उठा के यहाँ पे रखते हैं। तो अब हम लोग का मॉनिटर अब जाएगा केबल के ऊपर, तो हम लोग इसको रखेंगे यहाँ पे। ठीक, बंद कर सका था वीडियो का बीच में दिखा रहे हैं बंद। तो दोस्तों हमारा मॉनिटर अब हो गया है बिल्कुल रेडी एंड पता नहीं जो भी रेडी हो गया है। तो हम लोग का पारी है मदरबोर्ड का। तो ये देखिए हम लोग का मदरबोर्ड, इसको हम लोग पूरा तरीका से असेंबल करा के लाए हैं केनापरा में। अब इसको करेंगे हम लोग अनबॉक्सिंग। तो ये देखिए इसमें हम लोग को मिलता है ये, इसमें इसका प्लास्टिक जो हम लोग लाए थे, इसको कर देते हैं साइड में। ठीक, अब इसको हम लोग निकालते हैं। तो इसको ओपनिंग हम लोग कुछ इस तरह करेंगे, थोड़ा सा इसको हम लोग इस साइड करेंगे। ये दोस्तों आप देख सकते हैं, अब आपके सामने एकदम ब्रांड न्यू मेरा मेरा CPU आपको नज़र आएगा। तो अब इसका ओपनिंग करते हैं, 1 2 ये देखिए दोस्तों, ये हम लोग का CPU जिसका मैंने आज ही बिल्ड करा है। आप देखिएगा ये पूरी तरीके से रेडी स्टडी एंड गो है। जिसका हम लोग ऊपर का जो भी इसका है पुट्ठा देख सकते हैं, इधर फोकस करो, इधर पूरा पुट्ठा मैं साइड में किया हूँ, सब फेंका हुआ हूँ। अब इसको भी यहाँ पे पुट्ठा नहीं, इसको थर्माकोल है, थर्माकोल इसको साइड में किया हुआ हूँ। तो अब इसको निकालते हैं थोड़ा सा इधर करके बाहर। अब इसका प्लास्टिक को हम लोग निकालते हैं इसके से बाहर। ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे फोकस करो,
ये देखिए दोस्तों, ये है हम लोग का ड्रैगन। कौन सा है यार मदरबोर्ड, ये है हम लोग का MSI मदरबोर्ड का लोगो, और ये है हमारा इंटेल i3 कोर 10 जनरेशन का लोगो। मैंने इसी को इसमें लगाया है, तो स्टिकर भी यहाँ पे लगा लिया है ताकि देखने से और भी ये एकदम प्राइम लुक लगेगा। तो देखते रहिए। अब इसमें भी हम लोग करेंगे क्या, कनेक्शन। तो अब इसका प्लास्टिक को हम लोग करते हैं बाहर। ये देखिए दोस्तों, ये है हम लोग का कैबिनेट, सिंपल कैबिनेट है, पर इसका जो बॉडी है एकदम सॉफ्ट है, मेटल मटेरियल भी बहुत अच्छा है और देखने से भी बहुत ही शानदार लगता है दोस्तों। ये हमारा CPU। तो अब करेंगे इसमें हम लोग पावर कनेक्टर। इसका कनेक्टर देखते हैं, कहाँ है इसका कनेक्टर? हाँ, इसका कनेक्टर होना में, सॉरी ये क्या जल्दी देखिए, चालू करे, चालू है दोस्तों। तो ये है हम लोग का, इनमें भी नहीं है बे? कहाँ की जगह कनेक्टर का कनेक्टर, बक्सा में कनेक्टर कहाँ है? नहीं तो जल्दी दोस्तों तो ये देख सकते हैं, ये हमारा मदरबोर्ड का जो है ये इसका बॉक्स है। इसी के अंदर हम लोग किए हैं अपना क्या बोलते हैं मदरबोर्ड का पावर केबल। तो इसको करते हैं अभी ओपनिंग। अब ओपनिंग कहाँ से होता है इसका? अरे यहाँ से हो, ये देखो। हाँ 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 हाँ, समझ गया समझ गया दोस्तों। देखिए मेरे तो मेरा नहीं खोले इसका, नहीं खोला रेसिपी चिपकाए दोस्तों। तो मेरे को थोड़ा सा ओपनिंग करने का एक्सपीरियंस नहीं, इसीलिए माफ़ कीजिएगा। अब आपके सामने पेश है, नहीं यहाँ तो नहीं है, देखा ये तो HDMI के बाद है। बंद कर वीडियो बंद कर, यहाँ नहीं है। ये का चीज़ का CD है ना राहुल, सॉफ्टवेयर हुई इंटेल मदरबोर्ड में, मदरबोर्ड ड्राइवर एंड कहाँ गई इस केबल पर? पावर केबल नहीं नाने कहाँ मारे? इंटेल कोड। कहाँ वीडियो बनी है? तो पावर केबल नहीं, पावर केबल नहीं दी हुई। हाँ चल दोस्तों, तो अब सीन ऐसा हो गया, मेरा मॉनिटर कंप्लीट हो गया, CPU आ गया, पर इसका पावर केबल ही छूट गया। जहाँ पर असेंबल कराने गया था गलती से वही छूट गया, तो दोबारा जा रहे पावर केबल लेने के लिए। अब पता नहीं वीडियो बन पाएगा कि नहीं बन पाएगा। तब तक जय हिंद, जय भारत। अब जाते हैं इसका पावर केबल लेके आते हैं, और एक बूटीबल पेंटाइजी बनवा के ले आऊँगा, फिर डायरेक्ट इसमें करेंगे विंडो स्टॉप। तो अब इसको कर देते हैं साइड में। टाटा बाय बाय। तो दोस्तों ये देखिए हम लोग का ब्रांड न्यू कीबोर्ड है, HP 150 वायर वाला कीबोर्ड है। इसमें मतलब कॉम्बो आता है इसका। मेरा मतलब इसी में है आपका कीबोर्ड और इसी में है माउस, देख सकते हैं। इसका प्राइस मेरे को लगभग 800 रुपये पड़ गया, ऑफलाइन मार्केट से लिया हूँ। तो अच्छा है, मतलब बहुत ही मतलब एकदम इसका जो कीपैड है बहुत ही स्मूथ और बहुत ही अच्छा है। भाई आपको ओपनिंग करके दिखाता हूँ, और बाकी मेरा आप PC देख ही सकते हैं कितना अच्छा समझता है। ऐसा लग रहा है कि कोई मतलब क्या बोलना चाहिए, ब्रांड देख सकते हैं सैमसंग। सैमसंग का है। इसमें MSI का मदरबोर्ड और इंटेल का प्रोसेसर लगा है, और ये देख सकते हैं ये इसमें है इसमें HP का कीबोर्ड। तो इसके साथ जैसा ही मिलन होगा, मतलब ये सर्वगुण संपन्न सुहागिन लगेगी एकदम। वैसे भी सुहागिन लग ही रही है, आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन दिख रहा है, मस्त ब्लैक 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 एकदम टोटली ब्लैक कलर दिख रहा है। अब करते हैं इसका दोस्तों हम लोग कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग। देखिएगा इसमें क्या क्या हमको मिलता है, जिसको मैं पहले ही ओपन कर चुका हूँ, और फिर भी आपको दिखाने के लिए करते हैं ओपन। तो ये देखिए दोस्तों, ये है हम लोग का कीबोर्ड। इसमें हम लोग को नॉर्मल सा पर्ची मिला है, जिससे खेलते हैं साइड में। और ये देखिए ये हम लोग का है माउस, जो एकदम ब्रांड न्यू है।
ये HP का ही है, कॉम्बो के साथ आया है, आपको बताया ही था। और ये देखिए दोस्तों, ये है इसका कीबोर्ड, देखिए कितना स्मूथ दिख रहा है। प्लास्टिक को निकालते हैं बाहर, ये देखिए जो इसका कीबोर्ड है बहुत ही मतलब एकदम मतलब बोलना चाहिए तो एकदम फ्लैट। लैपटॉप की तरह एकदम फ्लैट है और एकदम मतलब एकदम लग्जरी वाला फील आता है इस कीबोर्ड में। आप देख ही सकते हैं इसमें HP के ऊपर ब्रांडिंग की गई है। अब इसको रखते हैं इसके अंकल आंटी के पास में तो ये देखिए, ये हो गया कीबोर्ड और हम लोग का ये हो गया माउस। अब इसमें थोड़ा सा हम लोग करेंगे फोटो का क्लिक और दिखाएंगे आपको हम लोग का सेटअप। तो बने रहिए हमारे वीडियो में। तो दोस्तों, तो अपना जैसे कि इतना बिजी तो बिल्ड हो ही चुका है और इसके साथ भारी भरकम आपके सामने लाए हैं ये, जिसके बिना पीसी बिल्कुल अधूरा है। ये है अपना पावर नहीं, हाँ पावर देने वाला UPS। इसका भी हम अभी अनबॉक्सिंग करेंगे, आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या है। तो इसको अभी हम अनबॉक्सिंग करेंगे कुछ इस टाइप से। इसको करते हैं जैसे ये देखिए, ये है अपना UPS का प्राइस मेरे को पड़ा 200 रुपये। ये है अपना कीबोर्ड का जान, कीबोर्ड नहीं सॉरी, ये है अपना कंप्यूटर का जान, लाइफ टाइम है। हाँ लाइफ टाइम। अगर ये ना रहे तो भैया लाइट चल जाएगा तो कंप्यूटर भी चल जाएगा। ये बहुत ही भारी भरकम है क्योंकि इसमें लगा है बहुत ही बड़ा बैटरी, जिससे मिलता है हम लोग कंप्यूटर को पावर। इसका भी जो बिल्ड क्वालिटी है बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं इसका जो पावर केबल है इसका बहुत ही मतलब ये इतना ज़्यादा इसमें क्वालिटी दिया गया है कि इसका जो है पावर कनेक्टर इसमें भी रुई लगाया गया है ताकि ये बिल्कुल ही अच्छा रहे ये अपना जो ब्रांड है ये है जेब्रोनिक्स, जिसमें आप अधिकतर कंप्यूटर या PC में देखा ही होगा कि जेब्रोनिक्स का ही पावर सप्लाई लगता है। आप देख सकते हैं इसका जो मटेरियल यूज़ हुआ है इसका बॉडी बनाने में बहुत ही लुक वाइज और बहुत ही मतलब बिल्ड वाइज भी बहुत ही अच्छा है। देखिए इसका लुक कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा ठीक है ना, लेकिन बहुत वजन है। अरे यार हमार वो सेंटर का इतना वजन होके लगे, लेकिन पावर बैकअप ज़्यादा है।